बाद जनरल ने अप्लाई किया 214, ओबीसी सीएल जो क्रिमिनल होते हैं उन्होंने अप्लाई किया है 47, और ओबीसी एनसीएल जो है उन्होंने अप्लाई किया है 140, और एससी जो है उन्होंने अप्लाई किया है 186, और इसमें जो एसटी है इन्होंने अप्लाई किया है 3, और तो अब हम आरटी लॉटरी को अच्छा इसमें हम एक बार आपको दिखाते हैं कि इसमें आपका सभी का नाम है मैम।